हाँ तो अभी आए हुए अपनों को मुश्किल से 15 मिनट नहीं हुए होंगे। और ये देखो एक, ये कौन सी है तालिब भाई? ये मच्छी है पतकौआ। ये देखो ये देखो कैसे लहरें मार रही है। यार, इस जगह से मारिए, यहाँ से। अभी डाली डोर थी डोर, अभी डोर से एकदम के खेलना है पीछे ना पड़ी। अपने, डोर से ना, हाँ डोर से मार रहे हैं। डोर से मारते हैं। ये देखो, चेक करो। चलो इसे निकालो।